दुनिया की पहली उड़ने वाली फ्लाइंग मोटरसाइकिल सिर्फ एक कदम की दूरी पर है। मोटरसाइकिल की आखिरी आजमाइश होने वाली है, जिसके बाद ये हकीकत का रूप धार लेगी। इसके खालिक डेविड मेमान एक बसीरत अफरोज, मौजद और पुरजोश हवाबाज हैं। वो जेट पैक एविएशन वर्टिकल टेक ऑफ एंड लैंडिंग, जो कि लॉस एंजलिस में कायम एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग इदारा है, उसके बानी और सीईओ हैं। उनकी कंपनी ने दुनिया की पहली पोर्टेबल जेट पैक को कामयाबी से बनाया है। अब एक और हैरत अंगेज प्रोडक्ट यानी पहली फ्लाइंग मोटरसाइकिल, जिसे स्पीड स्टार का नाम दिया गया है, उसकी एडवर्टाइजिंग शुरू कर दी है।